नमस्कार बंधुगण आज भिडियो आम जानवा लघुचापर प्रभाव में 10 रु 17 तारीख जाए वर्षा केउं सब जिला को येलो अलर्ट जारी रही है। वीडियो देखापी आम भिडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर। राज्य में ताती जो लोक मैंने दहल विकल होती भितर एक खुशी कला परी खबर देती आंचलिक पाणीपाग विभाग। बंगोपसागर सृष्टि होती लघुचाप। लघुचापर प्रभाव में आसंता 10 रु 17 तारीख जाए राज्य में किसी स्थान में स्वल्प वर्षा होबार संभावना रही। 16 और 17 तारीख में 5 जिले में अधिक वर्षा हो पारे। वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ डॉक्टर सुरेंद्रनाथ पशुपालक यह पूर्वानुमान कर पृष्ठ होता लघुचाप 9 और 10 अवपातर रूप नेबार संभावना रही। लघुचापर सीधा प्रभाव ओडिशा उपर पड़ो ना किंतु यह द्वारा राज्य को सामुद्रिक पवन बहब। उपकूल ओडिशा और संलग्न जिलार कालबैशाखी संभावना रही। 10 तारीख में गोटे कि 2 स्थान हालुका वर्षा हो। 13 रु 15 मध्य उपकूल संलग्न जाजपुर केन्दुझर और मयूरभंज जिले में मध्यम धरण वर्षा हो पारे। सेहीपरि 16 और 17 तारीख में बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जाजपुर मयूरभंज और दक्षिण आभ्यंतरण काँ भाँ वर्षा हो पारे। अनेक स्थान में आज आसंता काली तापमात्रा 1 रु 2 डिग्री सेल्सियस बढ़िब। बलांगीर कलाहांडी सोनपुर सुंदरगढ़ तापमात्रा 40 डिग्री उपर रहिब। पणा संक्रांति ठारू राज्य में तापमात्रा कमिपारे। 13 और 14 तारीख में उत्तर उपकूल और संलग्न अंचल में कुआपथर वर्षा हो पारे। गतकाली अनुगुल सर्वाधिक तापमात्रा 40.7 डिग्री रेकर्ड होता। आसंता काली बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ रायगढ़ कोरापुट मालकानगिरी और नवरंगपुर में प्रबल वर्षा हो पारे। वज्रपात सांग को 30 रु 40 किमी वेगर पवन बहब। एने सब